लालसोट क्षेत्र में आज दीपावली के दिन बाजारों में खासी ग्राहकों की भीड़ रही, तो वहीं खरीदारों की भीड़ मिठाइयों एवं पटाखों की दुकान समेत पूजा सामग्री दुकानों पर रही। ग्राहकों की भीड़। वहीं पुलिस प्रशासन ने क्षेत्रवासियों की सुरक्षा की कमान थानाधिकारी नाथूलाल मीणा ने अपने हाथों में लेते हुए बखूबी अपने क्षेत्रवासियों की सुरक्षा एवं क्षेत्रवासियों को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी न हो, जिसे लेकर चप्पे चप्पे पर पुलिस बल तैनात कर रखा है। वहीं बाजारों में दोपहिया वाहनों के आने से थोड़ी बहुत यातायात बाधित होकर जाम के हालात बन जाते हैं, पर उसे भी पुलिसकर्मी बेधड़क समाधान करने में लगे हुए हैं। जहां बोली बाजार, जरंडा बाजार, बस स्टैंड, लोहारू बाजार, जवाहरगंज सर्किल समेत अन्य बाजारों में संचालित मिठाइयों की दुकानों पर रही ग्राहकों की भीड़।